आलमी इदारा सेहत ने पाकिस्तान के खांसी के शरबत से मुतालिक एक और अलर्ट जारी कर दिया है। WHO का बताना है कि लाहौर की दवासाज कंपनी के बनाए हुए खांसी के शरबत में जहरीली कसाफतें पाई गई हैं। खांसी का गैर मेयारी शरबत मालदीव और फिजी समेत कई ममालिक में पाया गया है। उधर ड्रैप हुकाम का बताना है कि मुतालका दवासाज कंपनी के खांसी के शरबत के सेक्शन को गुज़िश्ता माह बंद कर चुके हैं। मुतालका कंपनी की सारी अद्वियात मार्केट से उठवा चुके हैं। अद्वियात के सैंपल ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री भिजवाए जा चुके हैं। कोताही साबित हुई तो कंपनी और हुकाम के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा।